हे गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग। वेलकम बैक इन नई वीडियो। उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे। दिस इज़ आवर चैनल टेक फॉर टेक एंड दिस इज़ आवर फर्स्ट वीडियो। प्लीज़ हेल्प एंड प्लीज़ गिव सपोर्ट। सो आज हम करने वाले हैं वैन गेमिंग कीबोर्ड का रिव्यू। मॉडल नंबर इसका है CB कॉस्मिक बाइट CBGK28 और मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड है और ये एंट्री लेवल का बेस्ट गेमिंग कीबोर्ड है। बाकी इससे 100 रुपये कम में इसका ही छोटा भाई एक आता है पैंडेरा, लेकिन वो फुल साइज नहीं होता, उसमें नम पैड नहीं होता। बाकी इसमें ये फुल साइज कीबोर्ड है, इसमें नम पैड वगैरह सब कुछ है। एंटी घोस्टिंग, हॉल की एंटी घोस्टिंग है इसकी। और बाकी सब देखते हैं। अभी हमने डब्बा खोल दिया है। बाकी ये डब्बा तो मैंने पहले से ही खोल रखा था, लेकिन आपके लिए मैंने दोबारा खोला है, मतलब दोबारा इसका पैकिंग करके फिर से खोल रहा हूँ। अभी इसकी पैकिंग मुझे अच्छी लगती है, मतलब कॉस्मिक वाइड वालों की पैकिंग मुझे अच्छी लगी। बाकियों की मैंने पैकिंग देखी तो वो उतना मज़ा नहीं आया। ये थर्मोकॉल वगैरह सब लगा के देते हैं। अब अपना कीबोर्ड अपन बाहर निकाल लेते हैं। बाकी कीबोर्ड देखने में तो बहुत अच्छा लग रहा है। बाकी अभी कनेक्ट करेंगे तब देखते हैं कैसा लगता है। बाकी ये कुछ पुस्तकें मिल जाती हैं इसके साथ, एक की कैप कूलर भी आता है और वो इसमें मैं नहीं दिखा पाया गलती से, सॉरी गाइस। और ये डब्बे को करते हैं साइड और बाकी आ जाते हैं अपने कीबोर्ड के पास। तो कीबोर्ड का फर्स्ट इम्प्रेशन मतलब मुझे तो बहुत अच्छा लगा गाइस। और बाकी केबल इसकी अच्छी खासी मोटी है और ब्रेडेड केबल नहीं मिलती, ये इसका ड्रॉबैक है। बाकी गोल्ड प्लेटेड USB नहीं मिलती। और लेकिन कीबोर्ड का साउंड मुझे बहुत अच्छा लगा। मैंने रेड स्विचेस वाला मंगाया था, इसमें और पैमियो के स्विचेस आते हैं रेड। और बाकी आवाज़ मुझे सब मस्त लगी। और अभी अभी आवाज़ आप इसकी सुन लीजिए। हे गाइस, आपने अब इसकी आवाज़ तो सुन ही ली होगी। अब इसकी आवाज़ बिना की कैप के सुनते हैं, ओनली स्विचेस की आवाज़ कुछ ऐसी है। आप देख सकते हैं कैसी लग रही है। आप अंतर भी देख सकते हैं कैसा लग रहा है। ये है इसका की कैप फुल पुलर और इसकी हम की निकाल के देखते हैं एक बार कैसा लग रहा है। आप लोग भी देख सकते हैं कि कैसे निकालते हैं। बाकी ये हमने की निकाल दिया है। स्विचेस कुछ ऐसे दिखते हैं और ये आप स्विचेस की आवाज़ सुन सकते हैं, विथ ओनली स्विचेस की आवाज़। और फिर आप की आवाज़ सुन सकते हैं और उनको कंपेयर कर सकते हैं। हे गाइस, अब हम पहुंच चुके हैं इसके RGB मोड्स पे। हम इसके सारे RGB मोड्स एक एक करके देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं इसके सारे RGB मोड्स। ये FN प्लस होम इंसर्ट ये सारी बटन दबाने से ये चेंज होते हैं। और FN प्लस ऊपर वाला एरो दबाने से इसकी लाइट की ब्राइटनेस बढ़ती है। FN प्लस नीचे वाला एरो दबाने से इसकी लाइट की ब्राइटनेस कम होती है। और गाइस, FN प्लस राइट एरो दबाने से इसकी स्पीड बढ़ती है। जो भी इफेक्ट की स्पीड, अगर स्पीड है उसमें तो इफेक्ट की स्पीड बढ़ेगी। और FN प्लस लेफ्ट एरो दबाने से उसकी स्पीड कम होती है। और बाकी इसमें टोटल 20 RGB मोड्स मिल जाते हैं। और बाकी इस सिंगल मतलब 8 GB ओनली, बस यही इसके कलर्स हैं। बाकी चेंज नहीं होंगे कलर्स, बस कलर्स का वे चेंज हो जाएगा, दिखने का एक वे चेंज हो जाएगा। बाकी कलर चेंज नहीं हुए, कलर चेंज रहे। बाकी आप एक एक करके देख लीजिए सारे मोड्स। It's not a game, it's a rich thing.
तो गाइस अब हम इस पे पहुंच चुके हैं। FN+9 और FN+0 से हम अपने खुद के प्रीसेट्स इसमें लगा सकते हैं, कौन कौन सी लाइट्स हमें जलानी है, कौन कौन सी नहीं जलानी। तो एक बार आप FN+9 पे पहुंचोगे, फिर एक बार FN एंड दबाना, और फिर जो भी कीज़ आपको सिलेक्ट करनी है वो आप सिलेक्ट कर लेना। जैसे मैं ये सिलेक्ट कर रहा हूँ मेरे टाइपिंग के लिए। फिर से FN+N दबा देना, तो ये सेव हो जाएंगी कीज़ सारी, और आप इसके बाद आप ये सारी यूज़ कर सकते हो। अब आप FN+9 दोबारा दबाएंगे तो देखिए आप सेव हो गए हैं। फिर से आपको ये हटाने है तो आप FN एंड दबा दीजिए, और सेव FN0 के लिए है। और ये है अपना खुद का कस्टम प्रीसेट सेव करने के लिए। सो ये आप कर सकते हैं FN+N दबा के, और उसको रिकॉर्ड कर सकते हैं, एंड देन FN+N दबा के दोबारा से उसको सेव कर सकते हैं। गाइज मेरी तरफ से मुझे लगा कि ये कीबोर्ड बहुत अच्छा है, मतलब एंट्री लेवल पे बेस्ट बजट गेमिंग कीबोर्ड है, और वो भी मैकेनिकल रेड डॉट एमए स्विचेस के साथ। ये बिल्कुल रिकमेंड कीबोर्ड है। सो आप इसके लिए बिल्कुल जा सकते हैं। ये मुझे कुछ 1500 का पड़ गया था पूरा, सुपर कॉइन्स वगैरह लगा के, और आप इसको बिल्कुल ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी। बाकी गेमिंग वगैरह आप इसमें आराम से कर सकते हैं। सो नेक्स्ट वीडियो में चैनल पर नया सब्सक्राइब कर देना, और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, कमेंट में बताना और कीबोर्ड कैसा लगा। बाकी अगली वीडियो हम टाइपिंग पे बनाएंगे, इस कीबोर्ड का टाइपिंग एक्सपीरियंस कैसा है। वीडियो को ज़रूर देखना। बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को ऑल करके ऑल पर प्रेस कर देना, हर एक नोटिफिकेशन मिलने के लिए सबसे पहले। तो तब तक के लिए सी यू, हैव अ ग्रेट डे गाइस, बाय बाय। देखिए धर्राएं काट रही हो हमको, ले भैया।